हेलो दोस्तों, आज हम फिर आ गए एक नया प्रॉब्लम लेके। ये चाइना का किट है, ऊपर है चाइना का किट है। इसका साउंड हमिंग हो रहा है, गो आवाज़ हो रहा है। आपको सुना रहे, दिखाते हैं क्या हो रहा है। ठीक है, तो हमने पहले से कारण देते हैं। देखिए, इसका ये प्रॉब्लम है। तो सुन पा रहे हैं आप, इसका ये प्रॉब्लम है। तो इसका सोल्यूशन करके आज हम देखेंगे। ठीक है, इसका साउंड इसका नंबर है 2003। ठीक है, तो पहले हम साउंड आईसी को वोल्टेज कितना है इस पिन में, 5 पिन में कितना वोल्टेज है वो हम देखेंगे पहले। तो पहला हमारा इनपुट वोल्टेज है 14, ये सप्लाई वोल्टेज है 6.8, ये ग्राउंड है 0.8 और ये हमारा ऑडियो इनपुट 1.2। तो हमारा वोल्टेज तो ठीक है, मगर प्रॉब्लम क्या है वो हम देखते हैं। तो पहले हम साउंड आईसी को चेंज करके देखेंगे, अगर हुआ तो अच्छा हो, नहीं तो हम कैपेसिटर चेंज करके देखेंगे। ठीक है, तो वीडियो को हम पॉज करके साउंड आईसी चेंज करके देखते हैं। ठीक है, तो दोस्तों हमने साउंड आईसी, कैपेसिटर, ट्रांजिस्टर चेंज करके देखा, मगर फ़ायदा कुछ नहीं हुआ, सेम प्रॉब्लम रह गया। देखिए, हमारा सेम प्रॉब्लम, तो फ़ायदा कुछ नहीं है, हमारा सेम प्रॉब्लम रहेगा। तो प्रॉब्लम कुछ और है। ठीक है, तो हम फिर से देखेंगे कहाँ पे क्या प्रॉब्लम है, तो देखते हैं। तो दोस्तों हमने इसका सॉल्यूशन कर दिया। ठीक है, ये हमारा रेजिस्टेंस ख़राब था। देखिए, ये हमारा रेजिस्टेंस ख़राब था 220 के आईसी के 4 नंबर पिन पे। ये देखिए, ये रेजिस्टेंस ख़राब होने के बाद ये प्रॉब्लम हो रहा था। तो हमारा सप्लाई वोल्टेज देखिए, तो हमारा ये साउंड सप्लाई वोल्टेज है, ये 2 नंबर पिन का वोल्टेज है 7.7, ग्राउंड है, ये इनपुट वोल्टेज है और ये हमारा इनपुट सप्लाई वोल्टेज है। ठीक है, तो ये रेजिस्टेंस ख़राब होने की वजह से साउंड प्रॉब्लम आ रहा था। ठीक है, ये जो रेजिस्टेंस है 220 के रेजिस्टेंस, हमने 220 के रेजिस्टेंस लगा दिया। तो हम टच करके देखते हैं क्या हो रहा है। देखिए, सिग्नल जा रहा है, देख पा रहे हैं? तो सिग्नल जा रहा है, तो इसका मतलब ये ठीक हो गया। देखिए, ये इस रेजिस्टेंस की वजह से हमारा हमिंग प्रॉब्लम आ रहा था, ये जो रेजिस्टेंस है। ठीक है, तो हमने एक नया रेजिस्टेंस लगा दिया। देखिए, प्रॉब्लम ठीक हो गया। देखिए, स्टॉक हो रहा है, जिसका मतलब साउंड आ रहा है। अगर हम रेजिस्टेंस को ओपन कर देते हैं तो क्या होता है देख लीजिए दोस्तों। तो हमने ये रेजिस्टेंस ओपन कर दिया, इसके बाद क्या होगा आप देख लीजिए। देखिए, हमने रेजिस्टेंस ओपन कर दिया, देखिए हो रहा है। ठीक है, और लगाने के बाद देखिए ठीक हो गया। तो हमारा रेजिस्टेंस प्रॉब्लम था, तो हमारा ये रेजिस्टेंस खराब था, इसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रहा था। ठीक है,
ठीक है दोस्तों, तो रेजिस्टेंस की वजह से खराब हुआ था। थैंक यू दोस्तों, प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल और वीडियो देखने के लिए थैंक यू।